morning, class 10th. Today we are going to start the second chapter in economics, that is the sectors of Indian economy. Okay? So, Indian economy, all the occupational structure of Indian economy is based on three sectors. Those sectors are first, primary sector, secondary sector, and third is tertiary sector. Okay. In the primary sector, what type of activities we do? We do production activity. Production of raw material. Okay. In the secondary sector, we do manufacturing it. From those raw materials, we manufacture certain types of goods. And in the tertiary sector, we give services. Those goods are sent to the market and they are sold in the market. That is why this sector is known as the service sector. So in this chapter, we will talk about these sectors of Indian economy. So, starting from the first sector, we will talk about primary sector in detail. Starting from this, so what I have told you, in the primary sector we do production of raw materials. So what type of activities take place in the primary sector? The activities that are related to land and water. Those activities are agriculture, fishing, mining. Hunting. Animal husbandry, forestry, quarrying, etc. These type of activities takes place in the primary sector. Agriculture is the main activity of the primary sector. Through agriculture, we produce various types of raw materials, and those raw materials are sent to the industries in which they are manufactured in the form of certain products. Those products are sent to the tertiary sector, to the market, and from that market, those products are sold to the consumers. Okay? So, agriculture is the main activity. Apart from agriculture, there is another activity which is fishing. Fishing is also done. From fishing, we take out fishes, and those fishes are used in the market. They are sold in the market. We do mining also. From mining, we carry out various types of mining activities, and from mining activities, we take out minerals from the interior of the earth's crust. And hunting is also another type of activity. We hunt animals, and the skins of those animals are used for various types of things. Animal husbandry is also for example, poultry farming, dairy, such types of activities are also activities. Forestry, quarrying, all such types of activities are done in the primary sector. It plays a very important role. All these three sectors are interrelated to each other. All these three sectors are involved. They work in a cooperation. It's our mid-jubilee company, Inno Sectors. Inno Sectors in Kuzbe ke liye bahut bahut important hai. Or importance rakhte hai. Theek?
produced in this way are primary inputs. Wheat, rice, vegetables. Wheat, rice, vegetables, ये सब क्या है? Wheat, rice, vegetables. ये आप कैसे प्रोड्यूस करते हैं? हम एग्रीकल्चर के द्वारा प्रोड्यूस करते हैं, तो एग्रीकल्चर के द्वारा जो हमें प्रोडक्ट्स प्राप्त हो रहे हैं वो क्या कह रहे हैं? प्राइमरी इनपुट्स कह रहे हैं, ठीक है? अब हम बात करते हैं सेकेंडरी सेक्टर। दीज इंक्लूड इकोनॉमिक एक्टिविटीज लाइक मैन्युफैक्चरिंग। सेकेंडरी सेक्टर में हम क्या करते हैं? सेकेंडरी सेक्टर मैंने आपको बताया कौन से इक्विपमेंट्स हैं, लोग मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटीज इन द सेकेंडरी सेक्टर। अपार्ट फ्रॉम दैट ऑल अदर एक्टिविटीज आर कंस्ट्रक्शन। कंस्ट्रक्शन इज आल्सो अ टाइप ऑफ मैन्युफैक्चरिंग। वी आर कंस्ट्रक्टिंग और वी आर मैन्युफैक्चरिंग अ हाउस और अ इंडस्ट्री, दैट इज आल्सो अ कंस्ट्रक्शन, इज आल्सो अ मैन्युफैक्चरिंग टाइप ऑफ। Electricity, generating electricity from the primary source, water supply, such type of activities are done in the secondary sector. When primary goods are used to produce some other commodity, when the primary goods are used to build any or to make any type of another good, that is known as the secondary activity. Okay, the example of secondary economic activities are paper from wood. Like wood, kya wood ek primary good hai. Ab usse paper banate to kya ho jayegi? Secondary activity. Theek hai, ya table hum bana rahe hain, table hum wood construct kar rahe hain. Table aapne dekhi, jis table maine book rakhi hui hai wo table bhi kisi टाइप के प्राइमरी गुड्स से ही प्रोड्यूस की गई है। अगर प्राइमरी गुड्स हमारे पास नहीं हो तो हम सेकेंडरी गुड्स नहीं बना सकते, तो और सेकेंडरी गुड्स नहीं बनेंगे तो टर्शियरी सेक्टर में क्या जाएगा? इसीलिए कह रहा, यही मैं कह रहा था स्टार्टिंग में कि ऑल दीज थ्री सेक्टर्स आर इंटर रिलेटेड टू ईच अदर, दे वर्क इन अ कॉर्पोरेशन। नाउ नेक्स्ट इज टर्शियरी सेक्टर। This is just a brief description about these sectors. We will discuss about them in detail later on. Now, tertiary sector. Tertiary sector. Primary and secondary activities need adequate supports. अगर देखिए प्राइमरी सेक्टर में कोई गुड्स प्रोड्यूस हुए, सेकेंडरी सेक्टर में उनकी मैन्युफैक्चरिंग हो गई, कुछ अच्छी कमोडिटी बन गई, लेकिन अगर हमारे पास मार्केट्स नहीं, देखिए गुड्स क्यों बनाए जाते हैं, इंडस्ट्रीज में गुड्स क्यों मैन्युफैक्चर किए जाते हैं? ताकि वो कंज्यूमर्स तक पहुंचाए जाए, कंज्यूमर्स उन्हें खरीदे, तभी तो इंडस्ट्रीज को फायदा होगा। इंडस्ट्रीज का कोई गुड अगर कंज्यूमर के पास पहुंचेगा ही नहीं तो इंडस्ट्रीज को लाभ कैसे होगा? और कंज्यूमर्स तक पहुंचाने के लिए एक सेक्टर की जरूरत पड़ती है, वो सेक्टर कहलाता है टर्शियरी सेक्टर। वो सेक्टर है जिसके द्वारा हम मैन्युफैक्चर्ड गुड्स को कंज्यूमर्स तक पहुंचाते हैं, इसलिए उसके लिए क्या एसेंशियल है? मार्केट। और मार्केट हम लोग किस सेक्टर पर कंसर्ट करते हैं? टर्शियरी सेक्टर। टर्शियरी सेक्टर इज इक्वली इंपॉर्टेंट। ऑल दीज थ्री सेक्टर्स आर इक्वल इंपॉर्टेंस, दे हैव इक्वल इंपॉर्टेंस। वी यूज ट्रांसपोर्ट, ट्रांसपोर्ट सर्विसेज, सम ऑफ द एक्टिविटीज ऑफ टर्शियरी सेक्टर आर ट्रांसपोर्ट सर्विसेज। ट्रांसपोर्ट सर्विसेज भी होंगी तो इंडस्ट्रीज से मार्केट तक गुड्स कैसे पहुंचाएंगे, ठीक है? इसके अलावा ट्रेड, ट्रेड तो है, ट्रांसपोर्ट, बैंकिंग, बैंकिंग भी आपका एक टर्शियरी एक्टिविटी, क्योंकि ऑल दीज एक्टिविटीज रिक्वायर मनी। मेनी ऑफ द पर्सन डज नॉट हैव दैट मच अमाउंट ऑफ मनी, सो दे नीड सम टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक सपोर्ट फ्रॉम द बैंक। They either take the loans or they either borrow it from any type of money lender or anybody. Okay, so we need some type of commercial sectors so that we can get the money which
is required for doing all these type of activities. Business services, public administration, foreign trade, all these activities are there in the tertiary sector. Tertiary sector does not produce goods as produced by primary and secondary sectors, but produce services. Tertiary sector को goods नहीं produce करता. Primary और secondary sector में goods produce किए जाते हैं, पर tertiary sector में goods produce नहीं किए जाते हैं. ये ध्यान रखिएगा. Tertiary sector is not the producing sector. It is only a service sector. It only provides services. It only helps the primary and the secondary sector. If there would be no tertiary sector, then primary and secondary sector would have no importance. Okay? इसके अलावा और other activities भी हैं. जैसे मैं खड़ा हूँ, मैं teaching हो रही हूँ. Teaching is also a tertiary activity. देखिए, बिल्कुल simple सा example लेंगे. मेरे टीचर ने मुझे पढ़ाया. सबसे पहले मेरे फादर या मदर ने मुझे जन्म दिया, तो क्या हो गया? प्राइमरी एक्टिविटी. मैं रॉ मटेरियल था, मुझे प्रोड्यूस किया गया. ठीक है, ये शरीर मेरा रॉ मटेरियल, और इस रॉ मटेरियल को मेरे फादर और मदर ने प्रोड्यूस किया, तो उनके द्वारा जो एक्टिविटी की गई वो क्या हो गई? प्राइमरी एक्टिविटी हो गई. मेरा जन्म लेना एक प्राइमरी एक्टिविटी हो गई. अब मेरे इस रॉ मटेरियल को एक अच्छे मैन्युफैक्चरिंग गुड में किसने कन्वर्ट किया? मेरे टीचर्स ने. टीचर्स ने मुझे अच्छी एजुकेशन दी, मेरे फादर मदर ने मुझे अच्छी शिक्षा दी, संस्कार दिए, और उस एजुकेशन के दम पर मैं एक अच्छा टीचर बन पाया, एक मैन्युफैक्चर्ड गुड तैयार हो गया, एक बहुत अच्छा माल मेरा तैयार हो गया. कितना अच्छा माल मैं तैयार हो गया हूँ, अब मैं यहाँ पर एक माल के रूप में प्रयोग किया जा रहा हूँ. अब मैं ये क्या है, ये मेरे लिए एक तरीके से क्या है, मार्केट, जहाँ पर मुझे मेरा यूज किया है, मुझे बेचा जाए. ठीक है, तो क्या होगा, टीचिंग क्या होगी? टीचिंग क्या होगी? टर्चरी एक्टिविटी होगी ना. टीचिंग इज अ टर्चरी एक्टिविटी. सिमिलरली डॉक्टर ऑल्सो टर्चरी, इंजीनियर्स आर ऑल्सो, तो इनका भी, तो इनको भी किसी ने जन्म दिया, इनको भी किसी ने पढ़ाया लिखाया, तो वो सब एक्टिविटीज प्राइमरी सेकेंडरी, और फिर जब वो वर्क करने लगे तो क्या होगा, टर्चरी सेकेंडरी, टर्चरी एक्टिविटी होगी. ठीक है, सिंपल एग्जाम्पल, सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल यही था, आसानी से आपको समझ में आ जाएगा. इट इज ऑफन यूजफुल टू एग्रीगेट द प्रोडक्शन दैट पासेस थ्रू द नेशन मार्केट्स. तो ये कोई भी प्रोडक्शन एक्टिविटी जो पूरे नेशन में की जाती है, वो इन थ्री सेक्टर्स के अंतर्गत ही की जाती है. इसलिए इसको जो भी ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर होता है, कोई भी व्यक्ति जो ऑक्यूपेशन करता है, वो इन तीन सेक्टर्स के अंतर्गत ही करता है. जैसे मैंने अभी आपको अपना एग्जाम्पल दिया, मैं टीचिंग कर रहा हूँ, तो मैं किस सेक्टर के अंतर्गत काम, टर्चरी सेक्टर के अंतर्गत. इन तीन सेक्टर्स के बाहर कोई भी वर्क पूरे विश्व में नहीं होता. इस पूरे प्लैनेट पे कोई भी वर्क इन तीन सेक्टर्स में ही होता है. सेक्टर्स के बाहर कोई वर्क नहीं होता, सारा ऑक्यूपेशन स्ट्रक्चर इसी में समाया हुआ है. ठीक है, अब इंटरडिपेंडेंस ऑफ सेक्टर्स. अभी मैंने स्टार्टिंग में आपसे बात की थी कि ये तीनों सेक्टर्स क्या है, दूसरे के ऊपर इंटरडिपेंडेंट है. इंटरडिपेंडेंट मतलब आश्रित है, एक दूसरे के ऊपर आश्रित है. तीनों सेक्टर्स का काम एक दूसरे के बिना नहीं चल सकता. ठीक है, मैंने अभी बताया कि प्राइमरी सेक्टर में कोई रॉ मटेरियल प्रोड्यूस किया जाता है, फॉर एग्जांपल कॉटन प्रोड्यूस किया, कॉटन प्रोड्यूस किया गया, तो कॉटन अपने आप यूज में नहीं आएगा. उसको यूज करने के लिए कोई ऐसा कोई सेक्टर की जरूरत होगी, कोई ऐसी इंडस्ट्री की जरूरत होगी जो उस कॉटन को यूज करके कुछ यूजफुल कॉमोडिटी क्रिएट कर सकते. फॉर एग्जाम्पल कोई कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, कॉटन मिल है, कॉटन मिल मान लीजिए जैसे गुजरात में बहुत सारे कॉटन मिल्स हैं, पावर लूम मिल और हैंडलूम मिल्स हैं वहाँ पर, तो अब गुजरात में ये कॉटन सेट कर दिया, कुछ आए इंडस्ट्रियलिस्ट आए और उन्होंने कॉटन फार्मर से परचेज कर लिया, अब वो कॉटन का यूज करें. अब वो कॉटन से क्या बनाए, उन्होंने शर्ट्स बनाई टी शर्ट बनाई, ठीक, पैंट्स बनाई, तो ये सारे जो कपड़े उन्होंने, ये कॉटन तो कॉटन था, अब उससे उन्होंने एक यूजफुल कॉमोडिटी क्रिएट किया. कॉटन हम नहीं पहन सकते, लेकिन शर्ट हम पहन सकते. एक यूजफुल कॉमोडिटी कहाँ से, किस सेक्टर में क्रिएट किया, सेकेंडरी सेक्टर, इंडस्ट्रियल सेक्टर भी कहते हैं, इंडस्ट्रीज में क्रिएट की जा रही. अब ये इंडस्ट्री में शर्ट क्रिएट हो गई,
तो क्या गोदाम में पड़ी रहे? शायद कौन पहने? कंज्यूमर ही तो पहने। कंज्यूमर्स तक पहुंचाने के लिए हमें कोई ना कोई तो साधन चाहिए, कोई ना कोई तो ऐसा ऐसी जगह चाहिए जिसके द्वारा हम ये शर्ट कंज्यूमर तक पहुंचा सके। इंडस्ट्रीज क्यों उसको मैन्युफैक्चर कर, बेचने के लिए तो मैन्युफैक्चर कर रही है, बेचने के लिए एक सेक्टर चाहिए। वो सेक्टर क्या कहलाता है? सर्विस सेक्टर, मार्केट, कंजरी सेक्टर जिसको बोलते हैं। तो देखा जाए तो इससे आपको क्लियर हो गया कि तीनों सेक्टर्स एक दूसरे के ऊपर क्या है, डिपेंडेंट है। ये तीनों सेक्टर्स का काम एक दूसरे के बिना नहीं चल सकता। पॉइंट्स फॉर डिस्कशन देखते हैं क्या है। Do you agree with the view that primary, secondary, and tertiary sectors are dependent on each other? अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया कि वो डिपेंडेंट हैं। ठीक? बिल्कुल हम लोग एग्री हैं। इसमें कुछ आप देखिए, इसमें कुछ क्वेश्चंस दिए हैं। How to count the various goods and services and the total production in each sector? देखिए जैसे फॉर एग्जाम्पल बिस्किट, बिस्किट बिस्किट भी एक गुड है, इसमें फ्लोर यूज होता है, शुगर यूज होती है और एडिबल ऑयल्स यूज होती है, कलर्स यूज होते हैं, जो भी यूज होता है, ये सब क्या है? ये सब भी कुछ ना कोई कोई ना कोई गुड है, कोई ना कोई मटेरियल है। इनकी भी कुछ कॉस्ट होगी क्या? आटे की कॉस्ट नहीं होती, शुगर की कॉस्ट नहीं होती। अगर हम अब मान लीजिए 10,000 बिस्कुट के पैकेट बनाए, तो हम 10,000 के बिस्कुट के पैकेट में कितनी आटा, कितना चीनी यूज हुआ उसमें, सब जितना भी वैल्यू है उसको ऐड करें, तो फिर ये तो बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस हो जाएगा। तो हम लोग क्या करते हैं? हम लोग ये काम नहीं करते हैं उसमें आटा कितना लगा, चीनी कितना लगा, कलर कितना लगा, एडिबल ऑयल कितना लगा, वेजिटेबल ऑयल कितना लगा, ये सब नहीं काउंट करते। उसकी उसकी मनी या उसकी वैल्यू नहीं काउंट करते। हम लोग क्या करते हैं? फाइनल गुड्स की वैल्यू काउंट करते हैं। ठीक है, हम एक एस्टीमेट बना लेते हैं कि फ्लोर एक बिस्किट के पैकेट में कितना लगता है, एक बिस्किट के पैकेट की वैल्यू पता कर लेते हैं, फिर उसको सम अप कर लेते हैं और फाइनल गुड्स की एक वैल्यू निर्धारित कर लिया, तो उस फाइनल गुड्स के हिसाब से नंबर ऑफ पैकेट की वैल्यू निकल। जैसे मान लीजिए टोटल बिस्कुट के पैकेट में इन सबको मिलाकर जो कॉस्ट आ रही है बिस्कुट के पैकेट की, वो आ रही है 10 रुपये। 10 रुपए में बिस्कुट बन रहा है, बिस्कुट का पैकेट। ठीक, और कैसे 10,000 बिस्कुट के पैकेट बने, तो सब में बराबर ही कॉस्ट आई, दैट्स द बात। 10,000 को 10 से कर देंगे, ठीक, हो जाएगा 1,00,000 रुपए। यानी 10,000 बिस्कुट बनाने में कितने कितना पैसे, तो ये ज्यादा इजी प्रोसेस है कि बहुत ज्यादा इजी प्रोसेस है। अब एक एक का बिस्कुट में कितना आटा, कितना चीनी यूज हुआ, तो ये दिक्कत हो जाएगी। तो इस कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस से बचने के लिए हम लोग क्या करते हैं? हम लोग वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स एंड सर्विस प्रोड्यूस, ठीक। जैसे आप लोगों ने जीडीपी की डेफिनेशन पिछले बार पढ़ी थी, क्या है जीडीपी डेफिनेशन? जीडीपी इज द टोटल वैल्यू ऑफ फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस इन अ कंट्री इन अ पर्टिकुलर ईयर, दैट इज नोन एज ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, जीडीपी। ठीक है, व्हाट आर फाइनल गुड्स एंड व्हाट आर इंटरमीडिएट गुड्स? अब ये एक और क्वेश्चन है। अब यहां हम लोग डेफिनेशन देख रहे हैं फाइनल गुड्स, अब इंटरमीडिएट गुड्स क्या होते हैं? फाइनल गुड्स को मैंने बता दिया, जैसे बिस्किट का पैकेट है, बिस्किट बन गए सारे, तो वो आपके बिस्किट जो बना वो आपका फाइनल गुड, बिस्किट आपका फाइनल गुड, ठीक है। लेकिन उस बिस्किट को बनने में जो प्रोडक्ट बीच में यूज हुए, जैसे मैंने भी बताया आपको शुगर, ठीक, एडिबल ऑयल और फ्लोर, ये सब चीजें तो बीच में यूज हुई है, ये क्या कहलाती है? ये कहलाती है इंटरमीडिएट गुड्स। जब तक इंटरमीडिएट गुड्स नहीं होंगे तब फाइनल गुड कैसे प्रोड्यूस होंगे? ठीक है, बीच में जो गुड्स यूज हो रहे हैं उनको इंटरमीडिएट, मीडिएट का मतलब बीच का जो माध्यम है, मीडियम। मीडिएट किससे बना है? चलो मीडियम से बना है। मीडियम का मतलब क्या होता है? माध्यम, जिस माध्यम से ये चीजें तैयार हो वो माध्यम कहलाते हैं इंटरमीडिएट गुड्स। तो ये था इंट्रोडक्शन इस चैप्टर का, ये मैंने आपको
rest of the things we will discuss in the next video. Thank you, class.